राय मैदपुर रेलवे स्टेशन पंजाब की ओर से हिमाचल का पहला रेलवे स्टेशन है राय मैदपुर। और ये आ रही है मेमू ट्रेन हरिद्वार अम्बंदौरा 64-511। और इसे मेन लाइन पे ही खड़ा किया जाता है, यहाँ लूप लाइन नहीं है, मेन लाइन पे ही प्लेटफॉर्म बना हुआ है, ये आप देख सकते हैं। मैदपुर रेलवे स्टेशन डेवलपमेंट की बहुत ज़रूरत है। चौंसठ 511 मेमू हरिद्वार अम्बंदौरा।